हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल SK कंप्यूटर गरोट में। कृपया चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। में आपको प्रोसेसर लगा देना है इस प्रकार से अनलॉक करके। प्रोसेसर के दोनों कट मिला करके इसे लगाकर रिटर्न से इसे लॉक कर देना है। ये मैं लॉक कर दे रहा हूँ। लॉक होने के बाद इस प्रोसेसर के ऊपर आपको थर्मल पेस्ट लगा देना है। कुछ इस तरह से थोड़ा सा इस पर थर्मल पेस्ट लगा दें। उसके बाद आपको अब रैम लगानी है। इस तरह से रैम का कट मिला करके इसमें रैम लगा दें। आप देख पा रहे होंगे मैं रैम इंस्टॉल कर रहा हूँ। रैम लगा लेने के बाद अब आपको लगा लेना है SMP की पिन। उसके बाद आपको 12 वोल्ट कनेक्टर की एक पिन और है वो लगा लेनी है। ये मैं लगा दे रहा हूँ। ये डिवाइस ओपन हो गया है। अब हम इसे कैबिनेट में फिट करेंगे। तो कूलिंग फैन के लिए पहले हमें नीचे के पैनल पे लगा देना है। इसके बाद ऊपर से कूलिंग फैन को अच्छे से टाइट से लगा देना है। आप देख पा रहे होंगे मैं टग लगा रहा हूँ। उसके बाद आपको कूलिंग फैन की पिन को कनेक्टर में जोड़ देना है इस तरह से। अब हम इसे कैबिनेट में फिट करेंगे। SMP को अच्छे से टाइट से कस देना है। सारी कनेक्टिविटी होने के बाद बैक पैनल लगा लेना है। पैनल को कैबिनेट में अच्छे से फिट कर लेना है। इसके बाद मदरबोर्ड को अच्छे से टाइट करके कस दे। अब ये सारे जो वायर्स हैं इसको कनेक्ट कर दे डबल से, जो मैंने पहले वीडियो में बता दिया है आपको। इस तरह से इसको कनेक्ट कर दे SMP के वायर को। ये हार्ड डिस्क लगा रहे हैं अब हम। ये SATA केबल बोला जाता है। ये SATA केबल को हार्ड डिस्क से कनेक्ट करके मदरबोर्ड से कनेक्ट कर दे। इसी प्रकार अब हम DVD ड्राइव भी लगाएंगे। तो ये जेब्रोनिक्स बोर्ड लिखा हुआ, इसे खोलिए कुछ इस प्रकार से ये खुल जाएगा। इसमें आप DVD ड्राइव लगाए। हमारे पास 2 SATA केबल थी, एक SATA केबल DVD ड्राइव में लगाकर मदरबोर्ड से कनेक्ट कर दे। कुछ इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपके DVD ड्राइव और कस दें। उसके बाद अब ये जो सारे वायर्स हैं इसको रिबन से बांध दे कुछ इस तरह से। आप देख पा रहे होंगे मैं बांध रहा हूँ। अभी आपका CPU चलने के लिए तैयार।